हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आपके मोबाइल से आवाज़ नहीं आ रही है, आपकी मोबाइल में स्पीकर काम नहीं कर रही है, स्पीकर से आवाज़ आउट नहीं हो रही है, तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व करेंगे। तो मैं आपको बता दूं कि आपको हम 3 तरीका बताने वाले हैं इसको सही करने के लिए। तो सबसे पहली तरीका क्या है कि आप अपने ईयरफोन को लें और ईयरफोन को अपने मोबाइल में लगाएं और मोबाइल में लगाकर उसे पुश करने के बाद थोड़ा सा इधर उधर दाएं बाएं ऊपर नीचे इसको हिलाएं और हिलाने के बाद आप क्या करें कि MX प्लेयर ओपन करें और MX प्लेयर ओपन करने के बाद कोई भी ऑडियो या वीडियो को चालू करें, प्ले करें और जब देखें कि आवाज़ आने लगी तो इसके बाद क्या करें कि अपने मोबाइल के ईयरफोन को बाहर मोबाइल से निकाल लें। इससे क्या होगा कि अगर कोई पिन इधर से उधर अगर हुआ होगा तो वो आपका पिन सही हो जाएगा। इसके बाद ये करने के बाद अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो सही है। अगर इसके बाद भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आप क्या करें, आप देख लें अपने मोबाइल में जाके अप टू डेट में कि आपकी मोबाइल अप टू डेट आया अगर होगा तो कोई भी अप टू डेट होगा तो उस अप टू डेट को आप अप टू डेट कर दें। ये हुई दूसरी तरीका। और तीसरी तरीका क्या है कि आप अपने मोबाइल को एक बार स्विच ऑफ करें और इसके बाद स्विच ऑन करें। इसके बाद भी नहीं होता है तो आप एक बार अपने मोबाइल को रीस्टार्ट करें और रीस्टार्ट करने के बाद आपकी मोबाइल्स में आवाज़ आने लगेगी। अगर आपकी कोई सॉफ्टवेयर से कोई प्रॉब्लम होगी तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर कोई इसके बाद भी आवाज़ नहीं आती है तो हार्डवेयर की प्रॉब्लम होगी। हार्डवेयर की प्रॉब्लम होगी तो आपको सर्विस सेंटर में जाना होगा या किसी शॉप पे जाना होगा, वहाँ आपको अपनी पूरी प्रॉब्लम बतानी होगी। इसके बाद आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो गाइज़, उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो ज़रूर आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें ताकि इस तरह की और भी वीडियो हम आप लोगों के लिए लेकर आते रहें। तो गाइज़, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गाइज़, बाय बाय, टेक केयर।